लोग कहते हैं कि कुत्ते वफादार होते हैं, लेकिन आज के टाइम पे कुत्ते भी वफादार नहीं है। मैंने सिर्फ इसे इतना कहा था कि आईफोन दिला दे। आज बूढ़ा की ना किडनी बेच के आईफोन लेने जा रहा हूँ। बहुत अच्छा कुत्ता है, मुझे किडनी दिलाएगा। भाग जा नहीं तेरी किडनी। ओए बुरा हत्या मत आइयो, किडनी बिक जाएगी तेरी आईफोन के लिए। लेकिन आज के टाइम पे कुत्ते भी वफादार नहीं है। हाँ इतना कहा था अपनी किडनी बेच के मुझे आईफोन दिला दे। देखिए भग गया, उधर से भग गया। देखिए वो कहाँ खड़ा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। आईफोन के लिए बोला, देखिए कहाँ खड़ा है। देखिए कैसे भग रहा है, देखिए कैसे भग रहा है।